मोबाइल रिपेयरिंग वाले रोज हजारों लोगों को ठगते हैं। आपका फोन तो कभी न कभी खराब होता है और आप रिपेयरिंग शॉप पर जाते हैं। वो आपके फोन का किसी भी पार्ट्स का कुछ भी दाम बताकर आपको उल्लू बना देते हैं, लेकिन आप अपने फोन के किसी भी पार्ट का ओरिजिनल प्राइस पता कर सकते हैं। गूगल पे maxb.com सर्च करना है और अपने फोन का ब्रांड और मॉडल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके फोन का जो भी पार्ट खराब हुआ है उस पर क्लिक करके उसकी ओरिजिनल प्राइस देख लेना। लेकिन ध्यान रहे, रिपेयरिंग कॉस्ट आपको अलग से देने पड़ेंगे। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करके और ऐसे वीडियोस के लिए मुझे फॉलो कर लेना।